दोस्तों, हेल्थ केयर टिप्स फबी में आपका स्वागत है। दोस्तों, आम तौर पर हम देखते हैं मौसम बदलते ही लोगों में कई तरह की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं पैदा हो जाती हैं। ज़्यादातर लोगों में सर्दी, खांसी, जुखाम की समस्या होती है। मौसम बदलते ही इन लोगों को खांसी, जुखाम की परेशानियां होने लगती हैं। सर्दी के बाद गर्मी, गर्मी के बाद बरसात, बाद सर्दी का मौसम लौट आता है और हमें इस मौसम में सर्दी, खांसी, जुखाम का सामना करना पड़ता है। मौसम बदलते ही हमारे शरीर पर इसका बुरा असर पड़ता है, लेकिन हम समय रहते सर्दी से बचने और लड़ने की तैयारी कर ले तो हम पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। अगर ऐसी कोई तैयारी नहीं करेंगे तो हमें सर्दी जुखाम का शिकार होने का पूरा खतरा बना रहेगा। बदलते मौसम में सबसे बड़ी समस्या सर्दी, खांसी और जुखाम की रहती है। गले में दर्द व आंखों में पानी आ जाना, बुखार हो जाना आम बात है। ऐसे में हम आपको बता रहे हैं घरेलू नुस्खे, जिसे करने से आपको तुरंत लाभ मिलेगा। अगर आपने हमारे YouTube चैनल हेल्थ केयर टिप्स फबी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए बात करते हैं खांसी, सर्दी, जुखाम से बचने के घरेलू उपायों के बारे में। शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। सबसे पहले हमें आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची का पाउडर और नींबू के रस की 5-6 बूंद डालकर मिला लें। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद 1 चम्मच दिन में 2 बार लें। इससे आपको खांसी जुखाम में काफ़ी राहत मिलेगी। उपाय नंबर 2, अदरक, काली मिर्च और शहद। सबसे पहले हमें 1 छोटा पीस अदरक का लेना है, जिसको अच्छी तरीके से साफ़ कर देना है। इसको कद्दूकस की सहायता से बारीक कर लेना है और इसमें 3 बूंद पानी की मिलाकर इसका रस निकालना है। उसके बाद 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर इसमें ले लें। अब 1 चम्मच शहद की लें और इस तीनों मिश्रण को अच्छी तरह से मिलाकर इसका सेवन दिन में 2 बार करना है। ऐसा करने से आपको तुरंत फ़ायदा मिलेगा। सर्दी, खांसी व जुखाम से बचने के लिए उपाय नंबर 3, अजवाइन पाउडर व शहद का मिश्रण। 1 चम्मच अजवाइन लेकर उसको गैस की सहायता से थोड़ा भून लें। ध्यान रहे वह जले नहीं। अब इसका बारीक पाउडर बना लें। इस पाउडर में से आधा चम्मच एक बाउल या कटोरी में डाल लें। इसके बाद 1 चम्मच शहद इसमें अच्छी तरह से मिला लें। अब इसमें से आपको आधा चम्मच दिन में 3 बार लेने से आपको खांसी जुखाम में तुरंत फ़ायदा होगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा बनाई गई ये छोटी सी वीडियो के द्वारा दी गई जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। तो दोस्तों, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।